بسم الله الرحمن الرحیم. یہ پراپرٹی سے عاطف اقبال. اس وقت آپ جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں یہ اس وقت ہم فیز 6 کا جو مین بولیوارڈ ہے اس پر جا رہے ہیں اور آپ کے سامنے ہے یہ تمام آفیسز وغیرہ آپ کو نظر آ رہے ہیں. سامنے جو آپ کو نظر آ رہا ہے وہ ڈی ایچ اے کا بڑا آفس ہے اور آج ہم کوشش کریں گے کہ ہم ڈی ایچ اے کا جو کمرشل ہے اس کو دیکھیں سارے کو. یہ ڈی ایچ اے کے آفس سے آپ لیفٹ ٹرن لے لیں تو آپ جو اس کے بعد آگے رائٹ ٹرن لے لیں گے ہم تو ہم ڈی ایچ اے کے آفس کے بالکل ساتھ جو ڈفرنٹ کمرشل ہے جس کو سیکٹر اے کہتے ہیں, سیکٹر اے کمرشل, اس میں ہم چلے جائیں گے. یہ جو سامنے اب آپ کو نظر آ رہا ہے رائٹ سائڈ پر یہ ڈی ایچ اے کا آفس ہے, مین آفس, اور لیفٹ سائڈ کے اوپر آپ کو یہ گھر ہیں اور اس کے بعد آگے کمرشل شروع ہو جاتا ہے. یہ سی سی اے کہلاتا ہے اور یہاں آپ کو بورڈ بھی نظر آ رہا ہوگا, ڈی ایچ اے بہاولپور سب آفس ٹرانسفر آفس. یہ ڈی ایچ اے بہاولپور کا ٹرانسفر آفس ہے لیفٹ سائڈ کے اوپر, اور یہاں سے اب ہم کمرشل کی طرف ٹرن لیں گے لیفٹ پر, اور یہ ہمارے سارے جتنے بھی کمرشل پلازا ہیں نئے سارے وہ آ رہے ہیں اس وقت ہمارے سامنے. یہ تھوڑے سے پلازاز ہیں اور بہت ہی اچھی لوکیشن ہے, یہ سراؤنڈنگس اس کی اچھی ہیں, ڈی ایچ اے کا آفس بالکل ساتھ ہے, اور اسی جو رائٹ سائڈ پہ آپ کو نظر آ رہے ہیں ان کے جو یہ بیک سائڈ ہے اس کا جو مین بولیوارڈ ہے اس کی دوسری طرف وہ بڑا کمرشل آ رہا ہے فیز 6 کا جس میں فوڈ اسٹریٹ بھی ہے اور ہوٹل بھی ہے اور شاپنگ مال ہے بہت بڑا, اور اس کے علاوہ بہت ساری اور چیزیں جو ہیں اس کے اندر آ رہی ہیں. مزید 8 مرلہ اور 4 مرلہ کے کچھ کمرشلز بھی آ رہے ہیں, اور یہ سیکٹر اے کی جامع مسجد ہے جو آپ کے سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے. یہ بہت ہی خوبصورت مسجد ہے اور کافی بڑی مسجد ہے, ابھی بالکل نئی تیار ہوئی ہے. اور اس کے بعد یہ جو ہے اب آپ کو آگے رائٹ سائڈ کے اوپر ڈی ایچ اے بہاولپور کا آفس ہے, اور ڈی ایچ اے بہاولپور کا ٹرانسفر آفس ہے, اور اس کے علاوہ یہ سیکیورٹی کا آفس ہے, سیکیورٹی والے یہاں پر کھڑے ہوتے ہیں. اس کے بعد اب ہم چلیں گے جو فیز 6 کا جو مین بولیوارڈ ہے اس کی طرف تاکہ ہم اس کو بھی دیکھ سکیں, مین بولیوارڈ کی جو بیک سائڈ ہے, ایم بی کی جو بیک سائڈ کہلاتی ہے. اب ہم دوبارہ اسی روڈ پر آ گئے اور ہمارے لیفٹ سائڈ کے اوپر ڈی ایچ اے کا آفس ہے, اور جو ہے سیدھا اب ہم چلیں گے تو بیک کے اوپر, یعنی ایم بی کی تھوڑا سا ایک لیفٹ لے کے اور پھر دوبارہ ہم رائٹ ہوں گے تو ایم بی کی بیک آ جائے گی, اور اس بیک کے اوپر جو ہے ایم بی کے آفیسز ہیں جو سارے پلازا وغیرہ بنے ہوئے ہیں, اور کافی آفیسز اب یہاں بن چکے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ ڈی ایچ اے فیز 6 کے جو روڈز ہیں یہ کافی اچھے اور کپیشیس ہیں, وائڈ ہیں, اور لینڈ سکیپنگ بھی بہت اچھی ہوئی ہوئی ہے اس وقت ڈی ایچ اے کی انتظامیہ کی طرف سے یہاں پر. یہ آپ کو اس وقت جو ہے وہ نظر آ رہا ہے ڈی ایچ اے کا جو مین بیک مین سائٹ کے اوپر, ایم بی کے مین بولیوارڈ کے بیک پہ جو پلازا ہیں, اور ان کے سامنے جو ہیں وہ فیسنگ ریزیڈینشیل ہاؤسز ہیں. ان گھروں کی جو ویلیو ہے وہ کوئی اتنی اچھی نہیں ہے ان پلاٹس کی, چونکہ ان کے سامنے بالکل کمرشل ہے, اور کمرشل آپ کو پتہ ہے کہ سامنے ہو تو اس سے اتنی اچھی پرائیویسی نہیں ہوتی, تو لوگ جو ہیں وہ اتنا زیادہ اس کو پسند نہیں کرتے. لوگ زیادہ پریفر کرتے ہیں کہ ایک لائن اور بیک پر لے لیا جائے, مطلب بالکل جو یہ مین کی بیک والے پلاٹس ہیں ان کے اوائڈ کرتے ہیں لوگ. آپ دیکھ رہے ہیں کنسٹرکشن بہت تیزی سے ہو رہی ہے, کافی پلازے جو ہیں وہ بن رہے ہیں اور بہت زیادہ کام ہو رہا ہے, اور یہ جتنے پلازاز ہیں یہ ودن 2 ایئرس ساری کنسٹرکشن جو ہے بہت بالکل مشرومز کی طرح یہ گرو ہوئے ہیں, اور جس طرح مشرومز اگتی ہیں نا رات میں, صبح آپ رات کو سوتے ہیں اور صبح اٹھتے ہیں تو وہاں اگی بھی ہوتی ہیں, تو بالکل یہ پلازے بھی اسی طرح بنے ہیں. خیر ایک رات میں تو نہیں بنے, ظاہر پلازا بننے میں تو ٹائم لگتا ہے, لیکن جسٹ ایگزامپل کے طور پر. اس کے بعد اب سامنے اکراس دا روڈ جو ہے ہم چونکہ نہیں جا سکتے, ہمیں تھوڑا سا ٹرن لے کے ون وے ہونا ہوگا, تو میں کوشش کروں گا کہ میں آپ کو یہ بھی دکھاتا چلوں. اکراس دا روڈ جو
एम बी है उसके ऊपर, एम बी की जो बैक है उसके ऊपर हम जाएंगे। यहाँ से हमने यू टर्न लेंगे थोड़ा सा वापस और सिर्फ जस्ट फ्लाइट सा हम वन वे लेंगे इस रिकॉर्डिंग पर्पज़ के लिए, चूँकि अगर मैं ऊपर से जाऊँगा तो बहुत ज़्यादा लेंथी भी होगा और बार बार ऊपर से जाकर वीडियो है उसका फ़ायदा नहीं होगा हमें। ये थोड़ा सा हम चले और मिलकर वन वे भी नहीं है, ये हमने यू टर्न सही ले लिया ऐसे। और यहाँ से अब हम दोबारा अंदर सर्विस लेन में हो जाएंगे। मे भी थोड़ा सा फ्यूचर में ऐसी कॉम्प्लिकेशन आ सकती है इन सर्विस लेन्स की वजह से बार बार, चूँकि टर्न नहीं है, लेकिन हो सकता है DHA फ्यूचर में ये रास्ते को खोल दे। फिर बहरहाल ये वक्त के साथ पता लगेगा कि जैसे जैसे ट्रैफिक आती है ट्रैफिक का फ्लो। अभी चूँकि फेज 6 में इतनी पॉपुलेशन नहीं है, इतनी ज़्यादा ट्रैफिक नहीं है, इसलिए इससे कुछ खास अभी अंदाज़ा नहीं हो सकता। वक्त गुजरने के साथ साथ हमें इसका अंदाज़ा होगा कि क्या सिचुएशन बनती है। अब ये अल्फतेह स्टोर है लोकल, ये भी यहाँ खुल गया है, ग्रॉसरी आइटम वगैरह हर चीज़ जो है। इसका फ्रंट चूँकि उस तरफ है इसलिए बैक साइड से आपको क्लोज नज़र आ रहा था। उसके बाद आगे ये सारे स्टेट ऑफिसेज हैं। इसके बाद आप ये देख सकते हैं कि मल्टी फोम वाले भी यहाँ आ गए हैं और इसका दोनों साइडों पर फ्रंट है, इधर से भी उधर से भी। और इसी तरह आगे चलते हुए ग्लोरिया जीन्स कॉफ़ी जो है वो बड़ी मशहूर है आजकल, तो बहुत ही फेमस है पाकिस्तान में। लगता है शायद किसी भी ग्लोरिया जीन्स पर चले जाएँ तो ऐसा लगता है जैसे मुफ्त बांट रहे हैं। और राइट साइड पर आप कंस्ट्रक्शन देख रहे हैं, बड़े बड़े खूबसूरत और बड़े बड़े प्यारे घर जो हैं वो बन रहे हैं और बड़े अच्छे कंस्ट्रक्शन। फेज 6 के अंदर जो आपको एलिवेशन मिलेगा घरों का वो बहुत खूबसूरत और बड़ा प्यारा और नए घर हैं बिल्कुल, और बड़े अच्छे और खूबसूरत हैं। यहाँ से अब हम दोबारा एक दफ़ा यू टर्न लेके वापस होंगे और थोड़ा सा फिर हम MB के ऊपर चलेंगे। इस वक्त इस MB के ऊपर जो रेंट है वो तकरीबन 4.5 से 5 लाख रुपए में, 6 लाख रुपए तक लोकेशन के मुताबिक। शुरू में अगर आपको महंगे मिलते हैं 7-7 लाख रुपए भी लोग मांगते हैं रेंट पूरे प्लाजे का, और आगे जाकर जो है वो आपको फिर 5.5 लाख तक भी पूरा प्लाजा मिल जाता है। ये सारे 4 मरले के प्लाजा हैं और 4 मरले का जो प्लाजा है इसको आपस में मर्ज करके अगर किसी ने 8 मरला बनाया हुआ है तो वो भी पॉसिबिलिटी है, और 16 मरला भी, फ्रंट पे 2 4 मरले और बैक पे 2 4 मरले एडजस्टमेंट अगर मिल जाए तो इस तरह से वो टोटल 16 मरला प्लाजा बन जाता है। इनके जितने कॉर्नर से शुरू किए ये बड़े प्लॉट्स हैं सारे, और ये DHA ने अभी मेरा ख्याल अलॉट तो कर दिए होंगे लेकिन अभी तक ये इनमें से कोई भरा नहीं है मार्केट में, इसलिए अभी हमें इनका अंदाज़ा नहीं है कि ये कितने साइज़ के हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये 8 मरले 16 मरले और इस तरह बड़े प्लॉट्स हैं सारे। ये सामने बिल्कुल DHA फेज़ 8 का बुलेवार्ड आ जाएगा जहाँ से आप फेज़ 8 में दाखिल हो सकते हैं DHA फेज 6 के बुलेवार्ड से। ये सामने रोड वो जा रहा है। अभी हम यू टर्न लेके वापस जो है बैक साइड के ऊपर जो मेन बुलेवार्ड है उसी को देखेंगे। मेरी कुछ तबीयत आज ठीक नहीं है लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको फेज 6 की जो MB की डेवलपमेंट्स हैं वो मैं दिखा सकूँ कि मेन बुलेवार्ड पर इस वक्त कितनी कंस्ट्रक्शन जो है वो हो चुकी है और काफ़ी काम जो है वो लगा हुआ है। बहुत सारे प्लाजे नए बन रहे हैं आपके सामने, ग्रे स्ट्रक्चर में तैयार हो रहे हैं, कंस्ट्रक्शन लगी हुई है, बहुत तेज़ काम हो रहा है। यहाँ पर अब हम तकरीबन आखिरी इस लाइन में आ गए हैं जो 4 मरला कमर्शियल की है। इसके आगे फिर मेन बुलेवार्ड तो MB तो कंटिन्यू करेगा लेकिन अभी वहाँ कुछ कंस्ट्रक्शन वगैरह ख़ास नहीं है। यहाँ तक जो है ऑलमोस्ट कंस्ट्रक्शन हो चुकी है और ना सिर्फ हो चुकी है बल्कि किसी न किसी शक्ल में ये प्लाजे जो हैं वो आबाद भी हो चुके हैं, कोई रेंट आउट है, कुछ लोगों ने अपने ऑफिस खुद बनाए हुए हैं। समहाउ ये कंस्ट्रक्शन जो है वो आप देख रहे हैं कि तेज़ी से हो रही है। इसके बाद हम अब मेन बुलेवार्ड पर चढ़ेंगे और फिर MB के ऊपर तो हमें सीधे ही जाना है, चूँकि ये जो बीच में हमें बार बार यू टर्न लेना पड़ा, ये डिवीजन के बीच में बार बार रोड आ जाता है जिसकी वजह से ये पॉकेट्स बने हुए हैं। ये भी एक प्लाजा जो है आपने देखा आपके लेफ्ट साइड पर जो तैयार हो रहा था अभी,
और इसके अलावा ये अब बड़ी तेज़ कंस्ट्रक्शन हो रही है यहाँ पर। फेज सिक्स के अंदर घर जो है वो बहुत तेज़ी से बन रहे हैं इस वक्त, लिविंग के लिए बहुत आइडियल है फेज सिक्स, वन ऑफ द बेस्ट लिविंग इन टाउन इस वक्त आप कह सकते हैं। तमाम फैसिलिटीज अब चुके हैं अवेलेबल हैं, और इन फ्यूचर जैसे जैसे ये कमर्शियल वीज़ा फिर अगले बनता जाएगा तो ये मजीद जो है इसमें बेहतरी आती जाएगी। अभी चूँकि कमर्शियल तो आगे भी हैं लेकिन अभी सिर्फ वो खाली प्लॉट्स हैं। अभी हम वापस मेन बुलेवार्ड पर चलेंगे और इसको देखते हैं एम बी के ऊपर। ये फेज सिक्स का एम बी है और इसके ऊपर ये सारे अब आगे आपको कमर्शियल प्लाजा जो है वो नज़र आएंगे। आपको राइट साइड पर जो नज़र आ रहा है एरिया ये सारा फेज़ एट का है। इसमें आपको दूर वाटर टैंक्स नज़र आ रहे होंगे राइट साइड के ऊपर, जो वाइट और ग्रे स्ट्रक्चर के साथ बनाए हैं उन्होंने, बहुत खूबसूरत वाटर टैंक बनाए हैं फेज़ एट में, और मोनूमेंट्स भी बन रहे हैं इस वक्त फेज़ एट के अंदर। ये अब आपका सारा एम बी का एरिया है जो फेज़ सिक्स का है, और इस वक्त मेन बुलेवार्ड के ऊपर जो प्लॉट है वो तकरीबन 8-9 करोड़ से लेकर कोई 7 करोड़ से लेकर कोई 8-9 करोड़ तक आपको मिल जाता है। अब ये डाइकन वाले हैं, होम सेंटर और मुख्तफ़ी इलेक्ट्रॉनिक्स शॉप है, इसी तरह की बैंक ऑफ पंजाब है। तकरीबन यहाँ मेजर बैंक जितने भी हैं वो इस वक्त आ चुके हैं। सन चूँकि बिल्कुल मेरे सामने है सूरज, इस वजह से हो सकता है आपको इतना क्रिस्टल क्लियर शायद नज़र ना आ रहा हो क्योंकि सूरज बिल्कुल सामने है, तो वीडियो शायद इतनी अच्छी नहीं बनेगी, लेकिन जैसी भी बन रही है मैं कोशिश करता हूँ कि मैं आपको फिर भी दिखा सकूँ। और उसके बाद ये HBL बैंक है, इसके आगे और बैंक जो हैं वो भी आएंगे, और ये सारे स्टेट ऑफिसेज हैं। ये अस्करी बैंक है, अंकलफला है, मोस्टली ये जो ऑक्यूपाइड है इस वक्त ये प्लाजे, ये स्टेट ऑफिसेज हैं, स्टेट एजेंसीज हैं, एजेंट्स डीलर्स हजरात बैठे हुए हैं, और इन्हीं की रौनक से ज़ाहिर है एरिया जो है वो आबाद होना शुरू होता है, तो अमूमी तौर पर ये सबसे पहले पहुँच जाते हैं और उसके बाद जो है फिर बाकी ज़ाहिर लोग जो है वो आना शुरू होते हैं। इस वक्त ये मीज़ान बैंक है और ये ग्लोरिया जीन की वो शॉप आ गई है, ग्लोरिया जीन्स कॉफ़ी की, जिसको हमने पहले बैक साइड से देखा था, और अब ये मल्टी फॉर्म है, और मल्टी फॉर्म से आगे फिर अलफते लोकल मार्ट आ जाएगा, लोकल स्टोर जो है अलफते का। अभी भी बहुत सारे प्लाजा जो है वो अवेलेबल हैं फॉर रेंट और फॉर सेल भी अवेलेबल हैं। ये हबीब मेट्रो है, अलफते है, इसी तरह आगे और बैंक्स आएंगे, तो तकरीबन यहाँ ऑलमोस्ट तमाम मेजर बैंक जो हैं वो आ चुके हैं। और उसके बाद ये एक कंस्ट्रक्शन जो है आप अपने जो इस वक्त राइट साइड पर देख रहे हैं, मैं थोड़ा सा कोशिश करता हूँ मैं आपको दिखा दूँ, ये कोई DHA का अपना प्रोजेक्ट है जो बनाया जा रहा है इस वक्त, और इस प्रोजेक्ट के ऊपर अभी एरिया तो मेरा ख्याल है ये तकरीबन कोई 16 मरले से भी मुझे बड़ा लग रहा है ये प्लाजा, बल्कि अगर हम इसको देखें तो ये तकरीबन 32 मरले एरिया है, और इसका एक साइन बोर्ड जो है वो लगा हुआ था पहले यहाँ रोड के ऊपर, लेकिन मेरा ख्याल अभी उन्होंने वो उतार दिया है, तो मैं थोड़ा सा कोशिश करता हूँ कि आपको मैं दिखा सकूँ उस वक्त ले जाकर अगर मुझे नज़र आ जाए तो। मेरा ख्याल है वो साइन बोर्ड अभी यहाँ से रिमूव हो गया, वो बिल्कुल साइड पे लगा हुआ था। हमारा अभी हम आगे चलते हैं, और ये इस वक्त आप अब एम बी के ऊपर हम दोबारा आगे हैं, और ये मेन बुलेवार्ड का बिल्कुल पहला पॉकेट है जो प्लॉट्स का है, और इसमें अभी काफ़ी बैंक जो है वो नेशनल बैंक है, सिंध बैंक है, और प्रॉपर्टी के काफ़ी सारे ऑफिस भी यहाँ आप देख रहे हैं बने हुए हैं, और इसमें जो चीज़ है वो ये कि ये बिल्कुल पहला पॉकेट है, तो DHA के ऑफिस के लिए जितने भी ट्रांजैक्शन के लिए लोग आते हैं ट्रांसफ़र के लिए, वो जब आगे से सामने से आते हैं तो वहाँ भी बोर्ड लगा हुआ है DHA ऑफिस के बाद कि आगे से 100 मीटर पे यू टर्न है, वहाँ से घूम के वापस आए DHA ऑफिस के लिए, तो ये सबसे ज़्यादा विजिबल है और लोगों को नज़र आता है। आप देख सकते हैं कि आपको ई प्रॉपर्टी का ऑफिस जो है वो नज़र आ रहा है आपके लेफ्ट के ऊपर, जी हमारा फर्स्ट फ्लोर है ये ई प्रॉपर्टी का,
इसके बाद आगे ये अलबरका बैंक आपने देखा और हबीब बैंक था, बैंक का हबीब, उसके बाद आगे समिट बैंक है, एलाइट बैंक है, और ये पहले भी हम इनसे गुजरे हैं। अभी हम कोशिश करेंगे कि हम सीधा बिल्कुल स्ट्रेट मेन पर चलते हुए और DHA के दफ्तर को क्रॉस करके फिर लेफ्ट टर्न ले लें अक्रॉस द DHA, ताकि जो DHA ऑफिस के बैक के ऊपर सेक्टर का कमर्शियल है उसके जो मेन बुलेवार्ड पर ऑफिसेज हैं या प्लाजा जो बने हुए हैं वो भी आप देख सकें कि इस वक्त कितनी कंस्ट्रक्शन यहाँ हो चुकी है और कौन कौन से ऑफिसेज या कौन कौन से बैंक्स जो हैं वो यहाँ पे आ चुके हैं। सामने अभी जो आपको आपके ये DHA का ऑफिस आपके लेफ्ट पे गुजरा है और अब जो आपको सामने एक कंस्ट्रक्शन डेवलपमेंट होती नज़र आ रही है, कंस्ट्रक्शन तो नहीं अभी कह सकते, डेवलपमेंट होती नज़र आ रही है, आपको मिट्टी के ढेर वगैरह पड़े नज़र आ रहे हैं, ये ट्रॉली जा रही है, इसको भी आप देख सकते हैं कि ये ट्रॉली वाला जो है ये मिट्टी लेके जा रहा है। ये सारी वो डेवलपमेंट है जो अभी नहीं हो रही है फेज 6 के अंदर, जिसके बारे में अभी मैंने आपको बताया कि यहाँ होटल भी आ रहा है, फूड स्ट्रीट आ रही है और शॉपिंग मॉल आ रहा है, और इसके अलावा थीम पार्क है इधर छोटा सा एक, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आ रही है। अब आपके लेफ्ट साइड पे DHA का ऑफिस चल रहा है और आगे ये प्लाजे शुरू हो गए और ये प्लाजे जो हैं अब ये सेक्टर ए का कमर्शियल है, मेन बुलेवार्ड MB कहलाएगा, सेक्टर ए कमर्शियल का, और यहाँ MCB बैंक है, फैसल बैंक है, यूनाइटेड बैंक है, दुबई इस्लामिक बैंक है, और इसके अलावा अस्करी बैंक भी यहाँ मौजूद है, और ये यहाँ आकर ख़त्म हो जाता है। इसके बाद मैं कोशिश करता हूँ कि मैं आपको जो राइट साइड पर जो डेवलपमेंट हो रही है, बहुत बड़ा कमर्शियल एरिया जिसके बारे में मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि यहाँ पर फूड स्ट्रीट आ रही है जी। इसके बाद अब जो मैं आपको दिखाना चाहूँगा वो ये है कि यहाँ पर एक जो कमर्शियल एक्टिविटी जिसकी डेवलपमेंट की मैं आपसे बार बार जिक्र कर रहा हूँ कि वो हो रही है, और बहुत बड़ा कमर्शियल है जो बन रहा है जिसमें फूड स्ट्रीट है और होटल है 5-स्टार, और उसके बाद उसमें एक थीम पार्क है और बहुत सारी चीज़ें हैं इसके अलावा भी। इसमें मैं कोशिश करता हूँ कि मैं आपको सेक्टर ए की उस साइड से ले जाकर आपको उसमें दिखा सकूँ। ये सेक्टर ए है आपको जो सामने नज़र आ रहा है, जो आपको घर नज़र आ रहे हैं, 10 मरला कटिंग है सेक्टर ए की, और बहुत ही आइडियल लोकेशन पर है ये 10 मरला जो है, बिल्कुल शुरू में जो 10 मरला आते हैं वो यही हैं, और यहाँ से अब हम राइट लेंगे और ये राइट साइड के ऊपर जो है आप देख रहे हैं कि सेक्टर ए के घर आपको नज़र आ रहे हैं, और आपके जो राइट साइड के लेफ्ट साइड के ऊपर घर हैं सारे, और जो आपको राइट साइड पर जो आपको एरिया नज़र आ रहा है ये सारा जो है वो कमर्शियल का है। मैं कोशिश करूँगा आपको दोबारा जब उधर से हम मुड़ें तो मैं आपको दोबारा बड़ा सो क्लियरली दिखा सकूँ। ऑलरेडी आपके जो राइट साइड पे चल रहा है ये सारा वो कमर्शियल एरिया है, और यहाँ से अभी हम दोबारा टर्न लेंगे वापस, और इसमें कमर्शियल में भी इस वक्त जो है वो डेवलपमेंट हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि रोड उन्होंने बना दिए हैं, और ये 4 मरला और 8 मरला कमर्शियल प्लॉट्स के लिए बनाए हुए हैं रोड उन्होंने। हमें थोड़ा सा ऊपर से घूम के आना पड़ेगा, मैं कोशिश करता हूँ। ये जितना आप देख रहे हैं ये सारा सेक्टर ए है फेज 6 का, बहुत अच्छी डेवलपमेंट हो गई है यहाँ भी, और घर जो है वो काफ़ी तेज़ी से बन चुके हैं, बन रहे हैं। फेज 6 जो है इसके अंदर इस वक्त कंस्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा हो रही है, तो एंड कंज्यूमर जो लिविंग के लिए चाहता है, रहने के लिए घर बनाना चाहता है, उसके लिए ये इस वक्त एक आइडियल टाइम है। प्लॉट की कीमतें जो हैं वो बिल्कुल मुनासिब हैं फेज 8 के मुकाबले में। फेज 8 जो है वो अभी आबाद भी नहीं है, ऑक्यूपाइड भी नहीं है, और उसके बावजूद भी ख़ासा महंगा है। ये चूँकि सूरज का रुख ऐसा है कि शायद आपको व्यू इतना क्लियर ना आए, तो बिल्कुल सूरज मेरे सामने है आज। टाइम इस वक्त जो है वो 3:26 हो चुके हैं यहाँ पे, और ये सामने जो है अब हम कोशिश करेंगे कि हम उस कमर्शियल में दाखिल हो जाएं, ताकि मैं आपको वो कमर्शियल जो है वो दिखा सकूं कि इस कमर्शियल के अंदर जो डेवलपमेंट है वो भी हो चुकी है, और कुछ पीछे भी ये रोड जा रहा है तो इस साइड पर भी यकीन तौर पर डेवलपमेंट जो है वो हुई हुई है। ये आप देख सकते हैं, ये पीछे कब्रिस्तान आ जाएगा,
और सामने जो है आपको अक्रॉस द कब्रिस्तान बेदिया रोड है। तो ये भी बड़ा अच्छा है, मैं समझता हूँ लिविंग के लिए बड़ा अच्छा एरिया है, प्लॉट वगैरह बिल्कुल सामने रिंग रोड का इंटरचेंज है। ये आपका वो कमर्शियल है जो अभी तैयार हो रहा है, काफ़ी रोड वगैरह बीच में इन्होंने जो कमर्शियल के हैं, ये सारे 4 मरला 8 मरला प्लॉट की कटिंग है और ये वो बड़ा कमर्शियल एरिया है जो अभी बनने जा रहा है। ये इसको हम देखते हैं थोड़ा सा घूमते हुए, देखें कि सामने रोड जो है डर्ट रोड जो है वो ऑलरेडी निकाल दिए गए ऑलमोस्ट, और ये कार्पेटिंग हो चुकी है इनकी। और अब देखते हैं इस वक्त ये मेन बुलेवार्ड जो इसका लग रहा है कमर्शियल का जो मेन है वो लग रहा है, और इस वक्त आप देखें कि ये आपका सारा कमर्शियल जो है वो डेवलप हो चुका है। मेरा ख्याल है कि अभी यहाँ इलेक्ट्रिसिटी वगैरह शायद नहीं अवेलेबल हुई, इसलिए हमें कुछ अंडरग्राउंड जो ट्रांसफार्मर्स हैं वो नज़र नहीं आ रहे यहाँ लगे हुए, लेकिन ये भी जल्दी हो जाएगी। फिलहाल रोड कार्पेटिंग वगैरह जो है वो हो चुकी है और ये सारा काम जो है वो मुकम्मल हुआ है। ई प्रॉपर्टी से आतिफ इकबाल आपकी खिदमत में, ये सारी डेवलपमेंट हम आपको दिखा रहे हैं, इंशाल्लाह फ्यूचर अपडेट्स में मज़ीद भी डेवलपमेंट्स हम आपको DHA के दिखाते रहेंगे, पहले भी आपको दिखाते रहते हैं और इंशाल्लाह पीरियडिकली आपको अपडेट करते रहते हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट अपडेट के ऊपर हम आपको इसी कमर्शियल का अपडेट जो है वो दोबारा दिखाएंगे। ये जो कमर्शियल है अब आप देख रहे हैं क्या काफ़ी हद तक काम जो है वो हो चुका है और हो रहा है इस वक्त मशीनरी। आजकल चूँकि रोज़े हैं तो थोड़ा सा ज़रा काम ठंडा हुआ है, ज़ाहिर है रमज़ान में ज़रा निकलना करना मुश्किल हो जाता है इस गर्मी के मौसम में। ये सामने आपको वो कमर्शियल जो नज़र आ रहा है वो सेक्टर A का कमर्शियल है, DHA फेज 6 का वही सेक्टर A का कमर्शियल है, और इसको अगर मैं थोड़ा सा स्टेप करूँ तो आपको वो सामने जो नज़र आ रहा है ये DHA का ऑफिस है, मेन ऑफिस। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट एक हो रही है और इस कमर्शियल एक्टिविटी के बाद जो फेज 6 है मैं समझता हूँ कि उसमें और भी ज़्यादा डिमांड आएगी और अप्रिसिएशन आएगी, लोग यहाँ रहना पसंद करेंगे। फेज 6 और फेज 8 अब दोनों एक ही जैसी लोकेशन पर हैं। फेज 8 का रेट हालांकि शुरू से ज़्यादा मार्केट में रहा है, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस वक्त अब कोई रीज़न नहीं है कि फेज 8 का रेट ज़्यादा हो और 6 तो कम हो, अल्टीमेटली फेज 6 और 8 दोनों को बराबर होना है। और फेज 6 में स्पेशली ये जो कमर्शियल का फीचर है ये बहुत बड़ा एडिशनल बेनिफिट है। अभी हम कोशिश करते हैं कि हम थोड़ा सा इस साइड से होते हुए अपना सफ़र वापसी का करें। ये डाइवो की जो बस आपके सामने से गुजरी है ये इस वक्त लोकल ट्रांसपोर्ट के लिए यहाँ इस्तेमाल हो रही है, और ये आगे इसका स्टॉप है, आखिरी स्टॉप वहाँ से होती हुई है फिर DHA फेज 5 और उसके बीच में से होती हुई फिर वतीन चौक और फिर लालक जान चौक और फिर आगे DHA फेज 1 की तरफ और फिर ये आर्य बाज़ार की तरफ चली जाती है। आपके जो इस वक्त लेफ्ट साइड पर है ये सारा सेक्टर C है, और आपके राइट साइड पर लाहौर गैरेजर यूनिवर्सिटी गुजरी है अभी, लेफ्ट साइड पर सेक्टर C और लाहौर और राइट साइड पर ये गैरेजर यूनिवर्सिटी है। तो आप देख सकते हैं कि फेज 6 के अंदर जो डेवलपमेंट है वो बहुत ज़्यादा हुई हुई है और बहुत ज़्यादा काम फेज 6 में हुआ है, और ख़ास तौर पर ये जो एरिया है बिल्कुल सेक्टर C A B और इसके साथ G H आगे सेक्टर चल जाएंगे मेन बुलेवार्ड के साथ साथ और इसके पीछे D, ये सारे एरिया जो है इस वक्त ऑलमोस्ट ऑक्यूपाइड है और अच्छी खासी कंस्ट्रक्शन जो है यहाँ हो चुकी है, बहुत फैमिलीज यहाँ बड़ी पीसफुल लिविंग जो है इंजॉय कर रही हैं। ये सामने जो आप साइन बोर्ड देख रहे हैं H लिखा हुआ है ये किडनी सेंटर का है, लीवर एंड किडनी ट्रांसप्लांट सेंटर का बोर्ड लगा हुआ है, और इसका भी एरो इस वक्त ये इंशाल्लाह नेक्स्ट अपडेट में हम जी हमारी वीडियो जो थी थोड़ी डिस्कनेक्ट हो गई थी एक्चुअली, ज़्यादा देर तक ये वीडियो बना नहीं पा रहा, मेरा मोबाइल जो है मेरा गर्म हो रहा है मुझे, इसलिए थोड़ा सा फ़ैन तेज़ करना पड़ा अपने AC का ताकि मोबाइल जो है वो ज़्यादा गर्म ना हो। और अभी हम दोबारा MB के ऊपर आ जाएंगे, हमारे राइट साइड पर सेक्टर D और लेफ्ट साइड पर सेक्टर C था, और अभी हम दोबारा MB पर आ गए हैं। ये फिर मेन बुलेवार्ड है जो इन साइड है, बड़ा रोड है, और ये दोबारा हमें फिर आगे मेन पर ले जाएगा जिसको हम MB कहते हैं।
और आपके जो इस वक्त आपको लेफ्ट साइड पर नज़र आ रहे हैं प्लाजा, ये सारा सेक्टर सी का कमर्शियल एरिया है, जितना भी आपके लेफ्ट पर गुजरा और आपको नज़र आ रहा है। थोड़ा सा चूँकि सूरज बिल्कुल सामने है, इस वजह से शायद मैं आपको इतना क्लियर नहीं दिखा पा रहा उसकी वीडियो जो है। थोड़ा सा चूँकि सूरज बिल्कुल सामने आया हुआ है, इस वजह से थोड़ा सा क्लियर नहीं है। मैं कोशिश करता हूँ कि मैं अगर इसके सामने कोई चीज़ रख कर आपको थोड़ा सा क्लियर व्यू जो है वो दे सकूँ, अगर कोई शेड रख के, तो अगर ऐसा मुमकिन है तो नहीं है कि ऐसा हो सकेगा या नहीं, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि मैं आपको दिखा सकूँ। बहरहाल अभी इतना व्यू उसमें क्लियर नहीं है, मैंने कोशिश तो की है कि मैं उसके ऊपर कुछ चीज़ रख दूँ ताकि मोबाइल के ऊपर मेरा शेड भी आ जाए थोड़ा सा, और ये गर्म भी ना हो, चूँकि ये थोड़ा गर्म भी हो रहा है इस वक्त। तो ये आप सीधा मेन बुलेवार्ड की तरफ जा रहे हैं हम, और मेन बुलेवार्ड से दोबारा हम जब राइट टर्न लेंगे, लेफ़्ट टर्न लेंगे, तो हम दोबारा फिर अपने ऑफिस की तरफ चले जाएंगे। तो इंशाल्लाह ई प्रॉपर्टी की तरफ से आतिफ इकबाल, हम मज़ीद अपडेट के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होते रहेंगे, और इंशाल्लाह हमारी कोशिश है कि अब हम आपको कुछ दिनों में फिर से जो बाकी सक्सेस की अपडेट है वो भी दिखाएं, और फिर रेट में जो इस वक्त तक डेवलपमेंट्स हो रही हैं उससे भी आपको अपडेट करें, इस वक्त क्या डेवलपमेंट फिर रेट में लेटेस्ट चल रही है। और आई ग्रीन जो है उसका वीडियो तो उसको पहले भी हमने शेयर किया था, लेकिन अभी हम कोशिश कर रहे हैं कि इंशाल्लाह कुछ बेहतर रेजोल्यूशन के साथ हम आपको दिखा सकें। इंशाल्लाह आपकी खिदमत में मज़ीद अपडेट के साथ हाजिर होते रहेंगे। ई प्रॉपर्टी से आतिफ इकबाल, उसके अब आगे हमारा ऑफिस आ जाएगा ई प्रॉपर्टी का फर्स्ट फ्लोर पर, आप देख सकते हैं अलबरका बैंक के ऊपर 23 नंबर प्लाजा है हमारा। आप हमसे रब्ता कर सकते हैं 042-111-042, हमारा यूनिवर्सल एक्सेस नंबर है, और इसके अलावा आप हमें मोबाइल पर कॉल कर सकते हैं। हमारा जो मोबाइल नंबर है वो भी आप नोट कर लीजिए, मैं चाहता हूँ कि मैं आपको ज़रा तो क्लियर व्यू दे दूँ हमारे ऑफिस का। बिल्कुल अलबरका बैंक के ऊपर फर्स्ट फ्लोर है, ये आप देख सकते हैं ई प्रॉपर्टी, और हमारा यूनिवर्सल एक्सेस नंबर है जिसका मैंने पहले बताया 042-111-042-111, और आप हमें फ़ोन पे भी रब्ता कर सकते हैं 03-111-042-111 और 03-218-46-9951। ई प्रॉपर्टी से आतिफ इकबाल।